हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आज मैं आप लोगों को दोहा कतर का एक अच्छा सा व्यू दिखाने वाला हूं। अभी आप लोग को दिखाता हूं, ज़रा वेट करिए, सब्र करिए। गाड़ी से मैं उतरता हूं फिर दिखाता हूं ये नज़ारा। और यहाँ का ये व्यू मुझे बहुत पसंद आता है। ये सुबह सुबह कबूतर लोगों को दाना डालने में भी बहुत खुशी होती है। तरीका पूरा उड़ गया सब। पूरा